Hi, good morning everyone. Hi guys. So once again, welcome to this Basics of Math series. And in this session we are just going to practice more questions of progression, and we'll be starting logarithm from tomorrow. So I told you that we'll be starting with logarithm, but then I realized that one of the session of progression was cancelled last Friday, so that's why we had to complete this third practice session of progression. So yes, this is what we are going to do in this session. Come on, are you all ready? Quickly show me a thumbs up so that we can get going, guys. A very good morning everyone. Yes, hi Manisha, hi Bhanushali, Ansh, Abhishek. Yes, great. Hi Ashmeet, Pushkar, Pooja, hi Yash, Jignesh, Rajan. Yeah, so Rajan, you were not there yesterday LRDI session mein yaar. Great, good to see all of you guys. Hi. Hi sweetie, Komal. Great. चलो तो दोस्तों शुरू करते हैं जल्दी से. सबसे पहले ये कोड नोट करके ले लो, SHA-10, वेर कैन यू यूज इट, प्लस और आइकनिक. सो अगर आपने अभी जस्ट अनअकैडमी प्लेटफॉर्म पे आप आए हो तो काफी सारे हम फ्री सेशंस कंडक्ट करते हैं, उसके साथ में प्लस कोर्सेज भी रन करते हैं. धीरे धीरे आपको पता चलेगा कि फ्री सेशंस किसके लिए है, प्लस कोर्सेज किसके लिए एंड ऑल. सो अगर आपको फ्री सेशन अनअकैडमी लर्निंग ऐप पे भी अटेंड करने हैं तो प्लीज डाउनलोड अनअकैडमी लर्निंग ऐप एंड अनलॉक इट विथ माई कोड SHA-10. एंड ऑल्सो डू नॉट फॉरगेट टू पार्टिसिपेट इन कॉम्बैट विच इज कंडक्टेड एवरी संडे. आई थिंक अंश सर रिकॉर्डेड सेशन देख लिया मैंने. हाई राजन, ओके फाइन. अदिति हाई, थैंक्स फॉर द हैशटैग. आकांक्षा हेलो, शीतल, ज्योति, सौम्या, ग्रेट. चलो सब लोग आ चुके हैं अभी. हाँ ग्रेट, फ्यू स्टूडेंट्स आर स्टिल मिसिंग, दोज वो आर रेगुलर. Okay, so guys, just want to tell you that in case if you are preparing for exams other than CAT or IPMAT, still you can go for Unacademy Plus subscription, because I realize ke even JEE students are watching my videos for some of the areas of modern mathematics and general mathematics. So guys, if you are planning to go for that subscription, you can use this code. So this code is universal, it is applicable everywhere. Okay, just don't use it as a password of your bank account. That's it. बाकी सब जगह पे चलेगा. या हाय दिया, यस आई मिस्ड योर नेम. और कोई बच गया जिसका मैंने नाम ना लिया हो? हाय कार्तिक, अंकित, यस बाकी सबका ले लिया था शायद, राइट. ओके चलो, मेरे सारे रेगुलर स्टूडेंट्स आ चुके हैं. आंचल नहीं आई अब तक, है ना? अच्छा ओके. So yes guys, please join this group, Telegram group, Unacademy_RonakShah, and if you want to go for plus subscription, you can definitely ping me over here. But guys, please don't ping me for asking books and this and that. The guidance is available only to plus students. So I've seen many students are posting doubts and also, guys, I'll not be able to address that. So for that you will have to join plus. ओके एंड या सो ये लक्ष्य बैच है, आप सबको पता होगा. अब लक्ष्य बैच में जैसे मैंने अभी इस बार ग्रुप पे पोस्ट किया, गाइस इस ग्रुप में ये जो LRDI के सेशन है दैट विल बी कंटिन्यूअस फ्रॉम मंडे टू थर्सडे. जो 4 days होता है तो इस बार मंडे टू थर्सडे होगा, क्योंकि वापस सैटरडे संडे. सो आई एम चिलिंग आउट, चिल करना बहुत जरूरी है. तो पकड़ लो आप मंथ का लास्ट सैटरडे संडे, आई विल बी गायब. ओके बाकी सारे दिन हम पढ़ेंगे, 28 दिन हम पढ़ेंगे. Hi, yes, Mansi and everyone else. Hi, Shanu, Priya. Sir, आपकी marketing कर रहे हैं free में. Great यार, thanks, keep doing it. ठीक है? Okay, but ये SHA-10 किसी ने use किया था यार, उसको कल बुरा लग गया. ठीक है? तो आप ऐसे कुछ SHA-10 के आगे कुछ और adjective लगा सकते हो. Ronak sir's class या कुछ ऐसा लगा दो, है ना? Hi, Anchal. Hi, Ankit. जागृति, कार्तिक अग्रवाल, क्या लाइफ और व्हाट. हाय प्राची. ओके चलो दोस्तों, सो लेट्स ट्राई फॉर दिस क्वेश्चन, इट्स अ नाइस क्वेश्चन. सो एबीसी, फाइंड एबीसी बिटवीन 2 and 18 सच दैट द सम इज 25. गाइस दो नंबर है आपके पास में, उसके बीच में आपको तीन नंबर घुसाने हैं ऐसे, एबीसी. ठीक है, 2 AB आर कंजिगेटिव टर्म्स ऑफ AB.
मतलब ये एक एपी बनना चाहिए एंड बी सी 18 आर कंसेक्यूटिव टर्म्स ऑफ जीपी, ये जीपी बनना चाहिए। दोस्तों क्या करेंगे अभी, क्या करेंगे? अच्छा ओके कैट में, यार मतलब मैं तो एक फैसिलिटेटर हूं, मेरे कहने से लोग अगर कैट में पास हो जाते तो मतलब तो सबकी निकल पड़ती यार। मैं तो सबका ही अच्छा चाहता हूँ, मैं तो चाहता हूँ कि मेरे सारे 200-300 स्टूडेंट्स आई एम अहमदाबाद में चले जाए, पूरा क्लास में प्रोफेसर एंटर करे तो सब लोग कहे शार्ट टेन। अगर प्रोफेसर पूछे कि आपने किससे पढ़ा, सब लोग एक साथ में बोले रौनक शाह से पढ़ा। दैट्स माई ड्रीम, जैसे आपका आई एम अहमदाबाद में जाने का ड्रीम है। यू नो यस्टरडे आई हैपन टू वॉच, गाइस दिस इज द फर्स्ट टाइम, मतलब मैंने इंटरनेट पे एक वीडियो देखा आई एम बेंगलोर कैंपस का, ठीक है, मतलब आहा यार क्या ही बात करें वो कैंपस की। आप एक बार जरूर से देखना आई एम बेंगलोर कैंपस टूर करके यूट्यूब पे देखना। दोस्तों मैं तो कहता हूँ हर रोज सुबह उठ के देखना यार, मतलब यू विल अंडरस्टैंड कि क्या है वो कॉलेज। एंड आई मस्ट टेल यू इट इज बेटर देन आई एम अहमदाबाद, डेफिनेटली। हाँ ओके अच्छा सर, लक्ष्य बैच और इस बैच दोनों साथ में लेने से कंफ्यूजन हो रहा है, उसको कैसे टैकल करें? अच्छा गाइस, यस यस, गुड क्वेश्चन अनमोल दैट यू आस्क मी। एवरीवन बिफोर आई गो अहेड विद दिस, पहले बिफोर आई टेक अप अनमोल्स क्वेश्चन, जस्ट अ मोमेंट, लेट्स लुक एट द आंसर। सो मेनी ऑफ यू आर सेइंग डी सी कुछ तो बता रहे, तो क्या आएंगे? मुझे 25 नहीं 518, 5812 कैसे आ सकता है? 812 आ रहा है क्या? हाँ चलेगा ओके चलो लेट्स सी गाइस, अगर मैं यहां पे 5 रख देता हूं, 8 रख देता हूं, 12 रख देता हूं। अब देखो ये क्वेश्चन मेरे हिसाब से ट्रायल एंड एरर से करो, ऑप्शन से करो, बेस्ट है यार, क्योंकि ऑफ कोर्स एग्जाम में थोड़े से इससे डिफिकल्ट क्वेश्चन आएंगे, बट स्टिल योर माइंड विल स्टार्ट थिंकिंग इन द डायरेक्शन। छोटे नंबर्स है, 2 एंड 18 छोटे नंबर्स है, कोई बहुत कॉम्प्लिकेटेड नंबर्स है नहीं। तो देखो मेरा टोटल भी 25 हो रहा है, अब 258 एपी भी बन गया एंड 812 18, 812 18 जीपी भी बन गया। क्यों? दिस इंटू 3/2 इज दिस वन एंड इंटू 3/2 करोगे तो ये भी मिल जाएगा, तो ये जीपी भी बन गया, तो ये सारी कंडीशन सेटिस्फाई हो गई। अभी क्लियर, आर वी हैप्पी? हाँ नहीं, वो थ्री इडियट्स की शूटिंग छोड़ो यार, वो कैंपस देख लेना, सही में बहुत प्यारा था, ठीक है, बहुत ही प्यारा है, मतलब हाउ ह्यूज इट इज यार, बैंगलोर के अंदर इतनी बड़ी प्रॉपर्टी, पहले तो वही एक चक्कर आ जाए, बट ठीक है। एनीवेज, सो नाउ अनमोल इज आस्किंग वन क्वेश्चन कि सर लक्ष्य बैचेस के साथ में ये कैसे टैकल करें, और ये सब अटेंड करेंगे साथ में, इंग्लिश अटेंड करेंगे, और अगर आप प्लस स्टूडेंट भी हो तो प्लस भी अटेंड करेंगे, तो पढ़ाई कब करेंगे? गाइस तो मैं आपको बता देता हूँ, काफी स्टूडेंट्स को एक चीज समझ में नहीं आ रही है, ये जो 12 PM का सेशन है ना, मतलब ये जो प्रैक्टिस सेशन है गाइस, इसके बाद में आपको कुछ भी प्रैक्टिस करने की जरूरत नहीं है, आपको सिर्फ ये 50-55 मिनट का सेशन अटेंड करना है, उसके बाद में कुछ नहीं करना है उसको, वो यहां पे ही आपकी प्रैक्टिस हो जाती है। ओके पहला। दूसरा जो 4 बजे वाला सेशन है, LRDI लक्ष्य बैच, LRDI लक्ष्य बैच, तो उसके बाद भी आपको कोई प्रैक्टिस एज सच करने की जरूरत नहीं है, आप सिर्फ वो सेशन डेली अटेंड करते हो तो आपकी प्रैक्टिस उधर हो रही है। फिर आप क्या कर सकते हो पता है, सैटरडे सैटरडे संडे 2-2 घंटे LRDI के लिए स्पेंड कर दो, तो उसमें क्योंकि सैटरडे संडे मैं लक्ष्य बैच मोस्टली नहीं रखता हूँ, सैटरडे है तो फ्राइडे संडे ले लो, फ्राइडे संडे 2-2 घंटे LRDI प्रैक्टिस कर लो। सपोज मेरा लक्ष्य बैच अगर सैटरडे भी है तो आप फ्राइडे संडे 2-2 घंटे LRDI का प्रैक्टिस कर लो, मतलब अलग अलग क्वेश्चन सॉल्व कर लो, ठीक है, तो वो भी हो गया। तो अभी बचा कौन सा, 6 PM का जो सेशन है, अब उसके बाद में आपको कम से कम 1.5 घंटे की प्रैक्टिस करनी है, 1.5 आवर। और अगर आप मेरे प्लस बैच में हो, 9 PM जो होता है, तो उसके बाद में आपको 1.5 घंटे की प्रैक्टिस करनी है। अब अगर सपोज आप मेरे प्लस बैच में हो, तो आपको 6 PM का सेशन अटेंड करने के बाद कोई प्रैक्टिस करने की जरूरत नहीं है, वो सिर्फ आप कॉन्सेप्ट क्लियर करने के लिए करोगे, क्योंकि वही चीज वापस प्लस बैच में डिटेल में होने वाला है, तो जब प्लस बैच में होगा तो आप अपने आप को नेक्स्ट लेवल पे ले जा सकते हो। सो दिस इज हाउ यू शुड बी प्रिपेयरिंग गाइज, एम आई क्लियर? क्विकली शो मी अ थम्स अप, ठीक है। सो व्हाट इज एन आइडियल स्कोर फॉर आईपीमैट इंदौर 2021?
आईपी मैट के लिए आउट ऑफ 400 यू विल हैव टू क्रॉस 160 मार्क, 165 ऐसे कुछ स्कोर आपको क्रॉस करना पड़ेगा, 160-165 करना पड़ेगा. लास्ट ईयर शायद इफ आई एम नॉट रॉन्ग कट ऑफ वॉज 145, बट टू बी ऑन सेफर साइड वी विल ऑलवेज टेक अ लिटिल मोर मार्जिन. ठीक है, चलो. यस गाइज, लेट्स गो अहेड विद नेक्स्ट क्वेश्चन. ओके, द सम ऑफ थ्री नंबर्स इन जीपी 70 इफ द टू एक्सट्रीम टर्म्स, एक्सट्रीम टर्म्स मतलब एन टर्म्स आर मल्टीप्लाइड बाई 4 एंड द मिडिल टर्म बाय 5, द रिजल्ट रिजल्ट्स आर इन एपी. ठीक है, फाइंड द नंबर्स. ऑफकोर्स गाइस ऑप्शन से चले जाओ. डिजिटल मार्केटिंग कोई कॉलेज में नहीं होता है दोस्तों, डिजिटल मार्केटिंग डजेंट हैपन इन एनी ऑफ द कॉलेज. मतलब जैसे इट इज नॉर्मली मार्केटिंग, ठीक है, और जिसके अंदर आप डिजिटल मार्केटिंग में स्पेशलाइज करते हो, तो जैसे सिम्बायसिस का कॉलेज है SIDTM, ठीक है, सिम्बायसिस इंस्टीट्यूट ऑफ डिजिटल एंड टेलीकॉम मैनेजमेंट, बट वो पूरा कोई डिजिटल मार्केटिंग नहीं है. सो गाइज, यू चूज मार्केटिंग एज योर स्पेशलाइजेशन इन एनी ऑफ द कॉलेज एंड देन यू टेक अप कपल ऑफ सब्जेक्ट्स ऑन डिजिटल मार्केटिंग एंड देन यू एक्सप्लोर इट बाय योर ओन. सो दैट्स हाउ यू कैन लर्न इट. सर आपके लिए डेली कितने बैच है? सर आप ओके, क्रेजी गेमर्स इज आस्किंग मेरे डेली कितने बैच है. अरे बहुत सारे बैचेज है, मैंने ग्रुप पे शेड्यूल पोस्ट किया है ना यार, चेक तो करो यार. मैंने पिन नहीं किया क्या ग्रुप पे शेड्यूल दोस्तों? हैवंट आई पिन द शेड्यूल ऑन ग्रुप एवरीवन? राइट, सो दिस इज द आंसर. देखो ये इसको सेटिस्फाई भी कर रहा है ना, ये इसको सेटिस्फाई भी कर रहा है. एंड इफ वी मल्टीप्लाई द एक्सट्रीम्स बाय 4 मतलब 40 एंड ये हो जाएगा 160 एंड अगर मैं इसको 5 से मल्टीप्लाई करता हूं तो 100, तो यस दे आर इन एपी. ठीक है गाइज, अगर आंसर ना होते, अगर आंसर ना होते, ऑप्शंस ना होते तो आप कैसे करते इसको? ओके नहीं नहीं तो क्रेजी गेमर्स प्लीज ज्वाइन दिस ग्रुप, टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन करो ये जल्दी से. अच्छा रौनक सर क्लासेस, रौनक सर क्लासेस, ओके फाइन, चलो ये नया आईडी बना दिया. या सॉरी, ये रौनक सर क्लासेस, ये आपने शार्ट एंड को ही चेंज किया है ना गाइस, इससे एक गलत मैसेज जा सकता है कि मैं अपने क्लासेस चलाता हूँ. ठीक है, ऐसा किसी को लग सकता है, तो कैन जस्ट रिमूव क्लासेस, आप कुछ और कर दो ना, रौनक सर स्टूडेंट कर दो, रौनक सर स्टूडेंट कर दो प्लीज. ठीक है हाँ सर, नॉन इंजीनियर्स मैथ्स को कैसे टैकल करें मेरे दोस्त? देखो नॉन इंजीनियर्स पहले तो वो गरीबों वाला गाना गाना बंद करे कि मैं मैथ्स में पुअर हूँ, मुझसे नहीं हो सकता, मेरा क्या होगा, ये गाने गाने बंद करिए, ये सैडली सैडली सॉन्ग गाने बंद करो, पहले तो मोटिवेट हो जाओ. ठीक है दूसरा गाइस, प्रैक्टिस मेक्स मैन एंड वुमेन बोथ परफेक्ट, तो ये याद रखो. ठीक है, प्रैक्टिस करो दोस्तों. और थोड़ा सा तीसरा, माइंड को ओपन करो यार. ठीक है, नॉन इंजीनियर्स का मैंने एक प्रॉब्लम देखा है, यू नो प्लीज नो हार्ड फीलिंग गाइस, दिस इज माय ऑब्जर्वेशन, बट काफी सारी कंपनीज हायर करते समय पता है इंजीनियर्स को क्यों प्रिफर करती है? टू रीजंस, दे आर हार्ड वर्किंग एंड दे आर स्ट्रीट स्मार्ट. नॉन इंजीनियर्स में मतलब खाली टॉप कॉलेज के स्टूडेंट्स लोगे ना आप, तो वो स्मार्ट दिखेंगे, बाकी मतलब थोड़े से ऐसे डल डल से दिखते हैं मुझे. और कंपनीज को भी मतलब इनको कोई टास्क दे दिया, टेक्नोलॉजी का कुछ भी दे दिया, तो वो सोचने बैठेंगे. इनको कुछ थोड़ा लॉजिकल चीज़ दे दिया, कुछ इनोवेटिव करने को दे दिया, तो शायद लिमिटेशन आ जाते हैं. तो दो चीज़ें बहुत इंपॉर्टेंट है गाइस, इनोवेटिवनेस एंड हार्ड वर्किंग, ये दोनों क्वालिटी मैंने देखा है नॉन इंजीनियर्स में थोड़ी सी मिस होती है. उसका रीज़न भी देखो, एक इंजीनियर का शेड्यूल क्या होता है दोस्तों? एक इंजीनियर का शेड्यूल होता है मॉर्निंग 9 से इवनिंग 5 PM, रिगरस शेड्यूल होता है. कोई भी आप ज़्यादातर कॉलेज में देख लो, बीच में सिर्फ 40 मिनट्स का एक ब्रेक मिलता है और 10-10 मिनट्स के दो ब्रेक मिलते हैं. अब उसके सामने एक नॉन इंजीनियर का शेड्यूल देखो, नहीं आकांक्षा दुखी होने वाली बात नहीं है. हाँ सुनो, अभी एक नॉन इंजीनियर का शेड्यूल देखो, जैसे मैं अपने आसपास के कॉलेज में देखता हूँ, ठीक है, उनका टाइम होता है मॉर्निंग 8 to 12. ठीक है, कॉलेज का टाइम है मॉर्निंग 8 to 12. उसमें भी बच्चे पहला लेक्चर बंक करते हैं,
9 बजे जाते हैं, फिर थोड़ा बाहर चाय पानी नाश्ता करेंगे, फिर 10 बजे क्लास में पधारेंगे, 10 से 11 क्लास अटेंड करेंगे, उसमें भी ज़्यादातर प्रोफेसर को परेशान करेंगे। ये एक बहुत ही ऑर्डिनरी कॉलेजेस है, उसका मैं शेड्यूल बता रहा हूँ आपको, ठीक है। प्रोफेसर को परेशान करेंगे और फिर 12 बजे वाला सेशन वापस बंक, 11 बजे वाला सेशन वापस बंक। तो मतलब ऐसा जब आपका करिकुलम शेड्यूल बन जाता है ना, तो दिमाग पे जंग लग जाता है दोस्तों, दिमाग पे जंग लग जाता। अब देखो ये जो मैंने बताया ना, मैं जनरलाइज करना नहीं चाहता हूं ये, लेकिन 80% कॉलेजेस के लिए ट्रूथ है, 80% कॉलेज में ये चलता है बीकॉम के। एंड ये जो मैंने बताया ये 80% इंजीनियरिंग कॉलेज में चलता है। अब आप ही देखो यार, ये बच्चा कितना हार्ड वर्किंग होगा, लग जाता है कैट के पीछे, लग जाता है यार, निकाल लेता है 3-4 महीने में, 5 महीने में। हाँ यार, अच्छा अमन श्रीवास्तवी सिंह, मेरा 9 to 2 है। देखो मैं फिर से एक बार कह रहा हूँ, मैं ये बाकी 20% कुछ कॉलेजेस है, प्राइवेट कॉलेज है, थोड़े रेप्यूटेड कॉलेज है, वहाँ पे स्टूडेंट्स अच्छे आते हैं तो वो प्रोजेक्ट्स, असाइनमेंट, एक्स्ट्रा क्रेडिट सब्जेक्ट्स, ये सब करते रहते हैं, लेकिन बाकी लोग अच्छा दिया दे सिंह, आई एम अ नॉन इंजीनियर वेरी हार्ड वर्किंग। तो दिया, मैंने कब कहा कि ये 100% के लिए ट्रू है, यू माइट बी इन द रिमेनिंग 20%। आई हैव माई कॉलेज फ्रॉम 8 AM to 4:30। अंश, मैं नॉन इंजीनियर, जब मैं नॉन इंजीनियर कह रहा हूँ ना दोस्तों, मैं मेनली बीकॉम स्टूडेंट्स की बात कर रहा हूँ, एंड बीए, बीबीए में भी काफ़ी कॉलेज में अच्छा खासा रहता है करिकुलम। एंड मैं दूसरे बीएससी वीएससी की बात ही नहीं कर रहा, बीएससी, बीसीए, फार्मा, ये सब तो डेफिनेटली इंजीनियरिंग टाइप ही हो जाते हैं। सो गाइज आप सोचना, ठीक है, हाँ गवर्नमेंट कॉलेज टिपिकल या सरकारी टाइप कॉलेज, टर्म्स एंड कंडीशंस अप्लाई। ओके दोस्तों, जस्ट मैंने एक चीज बताई। अब जैसे अगर आप यार कंटिन्यूसली धूप में ऐसे टाइम पास करोगे तो आपका जो दिमाग है उससे जो आपकी बुद्धि है वो चली जाएगी यार, मतलब ये एक एनालॉजी में दे रहा हूं, इसको लिटरली मत लेना, है ना। तो गाइज जितना हो सके उतना ग्रेजुएशन में सिंसियर रहो, मेक योर सेल्फ मोर डिसिप्लिन हार्ड वर्किंग इंडिविजुअल विथ अलॉन्ग विथ यू नो इम्प्रूविंग योर इंटरपर्सनल स्किल्स एंड ऑल, स्पेशली इफ यू आर इन फर्स्ट और सेकेंड ईयर एंड यू आर गोइंग टू राइट कैट नेक्स्ट ईयर, तो ये सारी चीजें आप कर सकते हो। ईशा गुप्ता, आई एम वॉचिंग द वीडियोज एवरी डे एंड सेल्फ स्टडिंग ऑल्सो बट आई एम स्टिल वीक इन कॉन्स। तो अभी क्या कर सकते ईशा, देखो यार सर आई एम बी एस सी स्टूडेंट। ओके दोस्तों, कैन वी कम बैक टू आवर क्वेश्चन, ठीक है, चलो लेट्स गो अहेड। सो बिफोर दैट गाइज, जल्दी से आपको बता देता हूँ, प्लीज पार्टिसिपेट इन कॉम्बैट विच इज कंडक्टेड एवरी संडे, यूज SHA-10 एज द इनवाइट कोड, ओके, एंड प्लीज एनरोल इन प्लस बैचेस ताकि आपकी ये जो परेशानियां है वो थोड़ी दूर हो सके, यू कैन गेट प्रॉपर गाइडेंस, यू कैन गेट स्ट्रक्चर्ड प्रिपरेशन, ठीक है। नहीं तो सेल्फ स्टडीज आप प्रिपेयर करते रहोगे, कर सकते हो, मैं मना नहीं करता हूँ, बट अगर आपको कन्फ्यूजन हो रहा है क्या प्रैक्टिस करना है, कितना करना चाहिए, आ जाओ प्लस में, SHA-10 लगाओ और आज ही आ जाओ, ठीक है। एंड फॉर IPMAT ऑल्सो माई न्यू बैच हैज जस्ट स्टार्टेड, सो गाइज क्विकली ज्वाइन फॉर 2022, ठीक है। हाँ, सॉल्व मोर क्वेश्चन, एब्सोल्युटली, ओके, पी फॉर परसिस्टेंस। अच्छा मैं आपको एक चीज और बताऊंगा अभी थोड़ी देर बाद के क्वेश्चन प्रैक्टिस कैसे करने चाहिए, काफी सारे स्टूडेंट्स एक कॉमन गलती करते हैं क्वेश्चन प्रैक्टिस करते समय, सो विल टॉक ऑन दैट। बट गाइज लुक एट द प्राइसिंग प्लान्स एंड अप्लाई दिस कोड एंड गेट 10% वेवर, सम ऑफर्स आर गोइंग ऑन एंड ऑल्सो एक्सप्लोर द आइकनिक सब्सक्रिप्शन। चलो दोस्तों प्लीज ट्राई फॉर दिस क्वेश्चन, फाइंड द फर्स्ट टर्म ऑफ द इनफाइनाइट जीपी हुज फर्स्ट टू टर्म्स एड अप टू 5 एंड ईच टर्म इज 3 times द स्मॉल सम ऑफ द ऑल द टर्म्स दैट फॉलो, each term is 3 times the sum of all the terms that follow। अब इसका क्या मतलब हुआ guys, इसका क्या मतलब हुआ, चलो proper strategy session, okay। सर प्लीज लेट मी द टेलीग्राम ग्रुप, आराध्य व्हाट, प्लीज लेट मी द टेलीग्राम ग्रुप, ओके प्लीज टेल मी, अच्छा लेट हो गया, ये रहा आराध्य, दिस इज द टेलीग्राम ग्रुप। अच्छा मैंने आपका सरनेम नहीं देखा, फिर पता चला कि अच्छा आप बच्चन नहीं हो, गर्गो।
ठीक है, दिस इज द टेलीग्राम ग्रुप। और किसी ने पोस्ट किया क्या गाइस? जब भी कोई टेलीग्राम ग्रुप पूछे तो आप भी चैट बॉक्स में पोस्ट कर सकते हो, क्या आंसर आएगा? तो हुज फर्स्ट टर्म, फाइंड द फर्स्ट टर्म ऑफ इनफाइनाइट जीपी हुज फर्स्ट टू टर्म्स एड अप टू 5 एंड ईच टर्म इज 3 टाइम्स द सम ऑफ ऑल द टर्म्स दैट फॉलो इट। फर्स्ट टू टर्म एड अप टू 5 गाइस, क्या करेंगे? सम ऑफ यू आर सेइंग बी, ओके। देखो सम ऑफ एन टर्म्स क्या होता है, कैन आई से सम ऑफ एन टर्म्स होता है ए अपॉन 1 माइनस आर, राइट? विच वी नीड टू गेट 3 टाइम्स समथिंग, which we need to get 3 times of something, right? Guys, तो क्या करेंगे हम यहां पे? अब देखो सपोज मैं फर्स्ट टर्म a ले लेता हूं, सेकेंड टर्म ए आर ले लेता हूं, थर्ड टर्म ए आर स्क्वायर ले लेता हूं, एंड सो एंड सो फोर्थ। हाँ सुनो ध्यान से, let's try to figure out, ठीक है? Right. Guys, let's understand. So can I say, everyone, suppose this is my first term, this is second term, third term, and so forth. So matlab yahan se agar main summation karunga, to ye summation mera kitna aana chahiye? Iska 3 times aana chahiye. Okay, to iska summation kya hoga? Can I say, sum of infinite terms is a upon 1 minus r. Matlab first term, a is what? First term. तो अगर मैं यहां से सीक्वेंस का समीशन करता हूं तो फर्स्ट टर्म क्या लेंगे? कहने से विल टेक फर्स्ट टर्म एज ए आर अपॉन 1 माइनस आर इज इक्वल टू 3 टाइम्स दिस टर्म ए। ये समझ में आ रहा है? ए आर अपॉन 1 माइनस आर इज इक्वल टू 3 टाइम्स ए, कुछ हमें ऐसा मिल गया। ओके, तो ए दोनों तरफ से कैंसिल हो जाएगा, राइट? ए दोनों तरफ से कैंसिल हो जाएगा तो मुझे क्या मिलेगा गाइस? मुझे मिलेगा r इज इक्वल टू 3 माइनस 3r, और इसको सॉल्व करेंगे तो हमें क्या मिलेगा? r इज इक्वल टू 3/4, r इज इक्वल टू 3/4। क्या ये समझ में आया या नहीं आया गाइस? समझ में आया हो तो लिखो यस, नहीं समझ में आया तो लिखो नो, जल्दी से। क्या ये चमक गया सबको अच्छे से? ओके, ठीक है। सिंपल पिछले सेशन में जो हमने देखा था, आगे एपीजीपी का फॉर्मूला इनफाइनाइट टर्म्स का अप्लाई किया गाइस। नाउ व्हाट आर माय टर्म्स? सो माय फर्स्ट टर्म इज ए एंड सेकंड टर्म इज ए आर, एंड इसका समेशन हमें 5 चाहिए। तो ए प्लस 3/4 ए इज इक्वल टू 5, तो इसको सॉल्व करेंगे तो हमें क्या मिलेगा गाइस? इसको सॉल्व करेंगे तो हमें क्या मिलेगा? फाइंड द फर्स्ट टर्म ऑफ इनफाइनाइट जीपी हुज फर्स्ट टू टर्म्स एड अप टू 5 एंड ईच टर्म इज 3 टाइम्स द सम ऑफ ऑल द टर्म्स दैट फॉलो। ओके, गाइस नहीं नहीं ये गलत है, एक सेकेंड, वो गलत था। ईच टर्म इज 3 टाइम्स, ईच टर्म इज 3 टाइम्स का है दोस्तों। So let's do it once again. देखो अगर मैं सीरीज लेता हूं a, ar, ar स्क्वायर, ar क्यूब एंड so एंड सो फोर्थ, सो दिस टर्म शुड बी इक्वल टू, सो a शुड बी इक्वल टू 3 टाइम्स ar प्लस ar स्क्वायर प्लस ar क्यूब एंड so एंड सो फोर्थ अप टू इंफिनिटी, राइट? तो इसका मतलब ये हुआ कि दिस a शुड बी इक्वल टू 3 टाइम्स। अब इसका क्या होगा? दिस इज सम ऑफ इनफाइनाइट टर्म्स, क्या हो जाएगा? ar upon 1 minus r. Do you agree with this? Correct. Yes, what dia they had written was correct. ठीक है? So मैं करे ही जा रहा हूं, कोई बीच में बोल ही नहीं रहा है. So guys, ये क्या हो जाएगा? a is equal to 3 ar upon 1 minus r. And this a will get cancelled off. So you will get, so this will get you 1 minus r is equal to 3r. ठीक है? और यू विल गेट आर इज इक्वल टू 1/4। देखो उस पर गलत आ रहा था, आर इज इक्वल टू 1/4,
Now guys, first term plus second term is equal to 5. So a plus a by 4 is equal to 5, right? तो इससे आपको a मिल जाएगा 4. So answer is option D. Answer is option D, guys. Yes, yes, दिया. Correct. Aradhya, आज से see if you are talking about plus, if you want to understand plus, then you can ping me on Telegram. अगर आपको मेरे plus batches का समझना है, आपको plus join करना है, तो Ronak_live इस पे मुझे ping करो Telegram पे, ठीक है. और अगर आप YouTube पे बात कर रहे हो तो मेरा जो हर रोज बैच चलता है, अभी रिसेंटली हमने ये लक्ष्य बैच में नया टॉपिक शुरू किया है, सो प्लीज ज्वाइन लक्ष्य बैच, ठीक है. एवरी डे इन द इवनिंग 4 PM and 6 PM. नहीं, पीएनसी तो मैं बेसिक से ही अभी करा रहा हूं, ठीक है. चलो दोस्तों, अच्छा आप में से कितने लोग आईपी मैट के लिए प्रिपेयर कर रहे हो, कैन जस्ट टाइप मी इन द चैट बॉक्स. एवरीवन, ऑल दोस हु आर प्रिपेयरिंग फॉर आईपी मैट, प्लीज टाइप मी इन द चैट बॉक्स. आईपी मैट 2021, फर्स्ट ऑफ ऑल आईपी मैट 2021 के लिए कोई प्रिपेयर कर रहा है आप में से? पुष्कर, मनीषा, रंजना, अंकित, शामवी, राहुल, ओके, वी हैव ओनली 5-6 स्टूडेंट्स. ओके, ठीक है, श्योर गाइस, समथिंग इज कमिंग अप फॉर यू. ओके, समथिंग इज कमिंग अप फॉर यू, प्लीज स्टे ट्यून, समथिंग वेरी यूजफुल. सो if the n plus 1th term of harmonic progression, n plus 1th term of a harmonic progression is twice 3n plus 1th term, find the ratio of the first term to the nth plus 1 term. देखो गाइस, अभी ये आ गया बेसिक क्वेश्चन बट कॉम्प्लिकेटेड थोड़ा सा, आपको इसको कन्वर्ट करना आना चाहिए. N plus 1th term of a harmonic progression is twice the 3N plus 1th term. Okay. Find the ratio of the first term to the N plus 1th term. So guys, harmonic progression kya hota hai? 1 upon A, 1 upon A plus D, 1 upon A plus 2D. ठीक है, एंड सो एंड सो फुल. अब देखो, ऐसे क्वेश्चन जब भी होते हैं ना, तो ये बहुत सारे वेरिएबल लेने की जरूरत नहीं है गाइस. यू कैन अज्यूम सम, यू नो, यू कैन अज्यूम सम वैल्यूज. सो लेट्स टेक ए इज इक्वल टू 1 एंड डिफरेंस इज इक्वल टू 1. तो मेरा प्रोग्रेशन क्या हो जाएगा? 1 अपॉन 1 और 1 अपॉन 1, 1 अपॉन 2, 1 अपॉन 3 एंड सो एंड सो फुर्थ. ओके, अब यहां पे कह रहे इफ एन प्लस 1th टर्म, मैं एन का वैल्यू ले लेता हूं सपोज 2, तो 3n प्लस 1 कितना होगा? 3n plus 1 will be equal to 7. तो मुझे क्या कहा है? Second term is equal to, अगर हाँ, this second term of the progression is twice the 7th term. Second term is twice the 7th term. Second term is equal to 2 times 7th term. क्या ये समझ में आ रहा है दोस्तों? एवरीवन, आर यू एबल टू अंडरस्टैंड दिस? मैंने क्या किया? वैल्यू ले लिया, सिंपल वैल्यू ले लो. तो सेकंड टर्म इज इक्वल टू 2 टाइम्स 7th टर्म. अभी इसमें मेरा सेकंड टर्म क्या है? 1/2, व्हिच इज इक्वल टू 2 टाइम्स. इसमें मेरा 7th टर्म क्या आएगा? 1/7. आर यू गेटिंग दिस पॉइंट? राइट, बट क्या ये सही हो रहा है? नहीं, हाँ नहीं, ये गलत हो जाएगा गाइस, क्योंकि हमें ये कहा है कि इट शुड बी दिस वन, सो वी हैव टू कीप इट इन वेरिएबल. सॉरी, सी यहां पे क्या लिखा है? इफ एन प्लस 1th टर्म ऑफ अ हार्मोनिक प्रोग्रेशन इज ट्वाइस 3n प्लस 1th टर्म, ठीक है, इट विल बी ट्वाइस 3n प्लस 1th टर्म. हाँ नहीं गाइस, देखो हमें एक रिलेशन दे रखी है, इसलिए हम वैल्यू नहीं ले सकते यहां पे, क्योंकि हमें एक रिलेशन दे रखी है. अगर मैं वो वैल्यू लूंगा ना, तो वो सेटिस्फाई नहीं करेगा. So, हमें यहां पे थोड़ा सा ऐसे ही करना पड़ेगा. चलो लेट्स ट्राई इट विद नॉर्मल मेथड. सो हार्मोनिक प्रोग्रेशन लिखते हैं, 1/a
वन अपॉन ए प्लस डी, वन अपॉन ए प्लस टू डी एंड सो एंड सो फोर्थ, सो अप टू वन अपॉन ए प्लस सिक्स डी. दिस इज माई सेवेंथ टर्म, दिस इज माई फर्स्ट टर्म, दिस इज माई सेकेंड टर्म, ठीक है, दिस इज माई थर्ड टर्म. नहीं नहीं गाइज एक सेकेंड उसको छोड़ दो, इग्नोर द प्रीवियस एक्सप्लेनेशन, आई एम गिविंग यू अ न्यू एक्सप्लेनेशन. अब यहां पे हमें क्या कहा है, एन प्लस वन टर्म, अगर मैं यहां पे एन वन ले लेता हूं, अगर मैं एन वन ले लेता हूं, मतलब मुझे क्या कहा है, सेकेंड टर्म, सेकेंड टर्म इज इक्वल टू ट्वाइस द थ्री एन प्लस वन टर्म. तो कहने से सेकेंड टर्म इज टू टाइम्स द फोर्थ टर्म, थ्री एन प्लस वन विल बी फोर, फोर्थ टर्म, ठीक है. तो गाइज ये कितना आ जाए, सेकंड टर्म इज इक्वल टू टू टाइम्स फोर्थ टर्म. तो मेरा सेकंड टर्म क्या है, ये ऑन ए प्लस डी इज इक्वल टू टू टाइम्स फोर्थ टर्म, मेरा कितना आ जाएगा, सो फोर्थ टर्म विल बी वन अपॉन ए प्लस. चलो लेट्स लेट्स स्टार्ट एवरीवन, इज इट बेटर, come on guys, let's see if this works. Chalo dosto, is that better after a bit of lagging and all, theek hai, yes. Ah diya to so gayi. Yeah, guys, come on, please try to answer this question. ये समझ में आया सबको हमने क्या किया. See, फिर से एक बार guys, फिर से एक बार कर लेते हैं जल्दी से ये problem को, but ये काफी लंबा हो गया है problem, तो अभी मैं solve ही कर लेता हूं इसको. So we got this result, second term is equal to two times fourth term, क्योंकि मैंने वन लिया, so n plus one term मतलब second term हो जाएगा, which is twice the 3n plus 1th term, that is 4th term. तो इसको अगर मैं solve करूंगा तो मुझे क्या मिलेगा, मुझे मिलेगा a plus 3d is equal to 2a plus 2d, a plus 3d is equal to 2a plus 2d, और मैं कह सकता हूं a is equal to d, मतलब आपका first term and difference दोनों same है. अब मुझे क्या कहा है, find the ratio of first term to n plus 1th term. Guys, let's understand, first term अपॉन एन प्लस वंथ टर्म, उसका रेशियो निकालना है. कहना से हमने एन तो वन लिया था, मतलब यहां पे रखेंगे, मतलब हमें क्या निकालना है, फर्स्ट टर्म अपॉन सेकंड टर्म का रेशियो. यस, ठीक है. तो गाइस फर्स्ट टर्म हमारा क्या था, वन अपॉन ए, एंड सेकंड टर्म क्या था, वन अपॉन ए प्लस ए, ऐसा था, क्योंकि a प्लस डी होता है, बट d की जगह पे मैं a रख सकता हूं क्योंकि a और d इक्वल है, आपको पता है a इक्वल टू d हमें मिला था. सो गाइज इसको सॉल्व करेंगे तो रिजल्ट आ जाएगा 2, दैट्स योर आंसर. सो आंसर इज 2. क्या किसी ने आंसर बताया था 2? डिड एनी वन मैंशन 2? आई थिंक किसी ने तो बताया, शाम्भवी ने 2 बताया था. अपार्ट फ्रॉम शाम्भवी, डिड एनी वन मैंशन, या सुब्रजीत ने भी बताया था, शुभम राय ने भी 2 बताया था, इनफैक्ट काफी स्टूडेंट्स ने 2 लिख दिया था पहले ही. गुड गाइस, गुड. सो यहां पे हम नॉर्मल तरीके से कर रहे हैं, वैल्यूज डाल के कर लो, सीधा रिलेशन बना दो गाइस. सो आंसर इज डेफिनेटली ऑप्शन 2, ठीक है. चलो लेट्स ट्राई फॉर दिस क्वेश्चन. यस अंश, काफी बार लग जाता है, काफी बार गलत भी चला जाता है. हाँ, हमने स्टार्टिंग में जो किया था वो गलत अप्रोच था, हमने दोनों अज्यूम कर लिए थे, दैट डिडंट वर्क, ठीक है.
If the sum of reciprocals of the first seven terms of a harmonic progression is 70. अब ये देखो, ये अच्छा है, ये हार्मोनिक प्रोग्रेशन बड़ा परेशान करता है, वैसे कुछ उल्टा उल्टा है। जस्ट इमेजिन गाइस, लाइफ में अगर हम उंधे लटक के सब कुछ कर रहे तो कैसा लगेगा। हार्मोनिक प्रोग्रेशन इज लाइक दैट, ठीक है। सो द सम ऑफ रेसिप्रोकल्स ऑफ द फर्स्ट 70 टर्म्स ऑफ एन हार्मोनिक प्रोग्रेशन, बट हमने क्या किया, उल्टे लटके को सीधा कर दिया क्योंकि उसको वापस उल्टा लटका है। तो मतलब क्या हो गया, रेसिप्रोकल ऑफ हार्मोनिक प्रोग्रेशन इज नथिंग बट एपी। Guys, reciprocal of harmonic progression means AP. ये याद रखना। So, sum of terms of AP, first seven terms of AP, मतलब A, A plus D, and so on and so forth. अरे ये क्या हो गया? हाँ, so sum of seven terms क्या होता है? Guys, तो वो होता है आपका, वो आपको दिया है 70. Find the fourth term of HP. Find the fourth term of HP. तो गाइस, कैन आई से यस, सम ऑफ द रेसिप्रोकल ऑफ द फर्स्ट सेवन टर्म्स ऑफ हार्मोनिक प्रोग्रेशन इज 70, राइट गाइस। तो कैन आई से यहां पे अगर मैं इसको 7 से डिवाइड करूंगा तो मुझे क्या मिलेगा, मिडिल टर्म मिलेगा। Guys, इसको अगर मैंने 7 से डिवाइड किया या फिर मैं यहां पे लिखता हूं तो मिडिल टर्म, इज इक्वल टू सम डिवाइड बाय 7। मिडिल टर्म कौन सा होगा, फोर्थ टर्म। मिडिल टर्म विल बी फोर्थ टर्म, सो वो कितना आ जाएगा, 10 आ जाएगा, राइट। सो गाइस, व्हाट विल बी द फोर्थ टर्म ऑफ एचपी, फोर्थ टर्म of HP, देखो आप सब लोग चैंपियन हो गए हो, इज 1/10, वेरी सिंपल। अभी क्लियर दोस्तों, फोर्थ टर्म विल बी 1/10। अभी देखो ये मैंने आगे बताया हुआ था कि जब भी गाइज हम कोई भी, हमें एपी दिया हुआ है, मैं वापस एक बार समझा देता हूं, एपी के अंदर एरिथमेटिक प्रोग्रेशन में अगर मैं सपोज 5 टर्म ले लेता हूं, से 2, 4, 6, 8, 10, तो इसका समेशन कितना आ जाएगा, कहने से इसका समेशन आ जाएगा मेरा 30। दोस्तों इसका समेशन मेरा कितना आ जाएगा, 30 आ जाएगा कि नहीं। और अगर ये समेशन को मैं 5 से डिवाइड कर देता हूं तो मुझे क्या मिलेगा, मिडिल टर्म मिलेगा कि नहीं, राइट। तो दिस इज द कॉन्सेप्ट दैट वी यूज्ड गाइस, यहां पे दो पॉइंट यूज किए, ध्यान से सुन लो वापस। फर्स्ट, एचपी का रेसिप्रोकल करते हैं तो एपी मिल जाता है। सेकेंड, एपी का अगर एन टर्म्स का समीशन दिया है उसको एन से डिवाइड करते तो हमें मिडिल टर्म मिल जाता है। अभी क्लियर, चलो गाइस लेट्स ट्राई फॉर नेक्स्ट क्वेश्चन। देखो आप जब ऐसे क्वेश्चन टैकल करते हो ना तब आपके बेसिक्स अच्छे हो जाते हैं दोस्तों, और ऑटोमेटिकली आपको बाकी की चीजें अच्छी लगने लगेगी। पर अगर आप कभी अटेंड करते हो, कभी अटेंड नहीं करते हो, फिर वही गाना गाते हो, सर मुझसे तो मैथ्स होता नहीं है, क्योंकि वो डिसिप्लिन नहीं है इसलिए मैथ्स नहीं होगा। सी, आप में से कुछ स्टूडेंट्स मैं देखता हूं, कुछ सेशन अटेंड करते हैं, कुछ नहीं करते, अभी बाद में रिकॉर्डेड देखते हैं नहीं देखते हैं, वो इतनी भरोसे वाली बात नहीं है। गाइस अटेंड करो तो रेगुलरली करो, ठीक है। इफ अच्छा, मैं कल से लॉगरिदम शुरू कर रहा हूं गाइस, वी आर स्टार्टिंग विद बेसिक्स ऑफ लॉगरिदम, और कैट के अंदर लॉगरिदम के बहुत डिफिकल्ट क्वेश्चन भी नहीं आते। अगर बेसिक्स अच्छे हैं तो आपके दो क्वेश्चन तो पक्के समझ लो, कैट में दो क्वेश्चन लॉगरिदम के आते हैं तो वो दो तो पक्के समझ लो, ठीक है। इफ द एमथ टर्म ऑफ एच पी इज एन एंड एंथ टर्म इज एम, देन व्हाट इज द वैल्यू ऑफ एम प्लस एंथ टर्म, व्हाट इज द वैल्यू ऑफ एम प्लस एंथ टर्म। तो गाइज यहां पे आप ऐसे भी ले सकते हो, आप ऐसे भी ले सकते हो कि n इक्वल टू, m इक्वल टू 1 ले लो एंड n इक्वल टू 2 ले लो। तो एक HP है गाइज, एक HP है, उसका फर्स्ट टर्म कितना है, फर्स्ट टर्म उसका 2 है एंड सेकंड टर्म उसका क्या है, 1 है। तो मुझे एक ऐसा HP बताओ जिसका फर्स्ट टर्म 2 है और सेकंड टर्म 1 है। Guys, ऐसा कोई HP हो सकता है?
तो अभी थर्ड टर्म क्या आएगा, आपको थर्ड टर्म फाइंड करना है, राइट right? हाँ विकी नहीं नहीं लॉग एक्चुअली ये सेशन बाकी था इसलिए लॉग हम कल करेंगे. सो गाइस कैन वी डू इट दिस वे, क्या हम ऐसे कर सकते हैं? अभी देखो अगर थर्ड टर्म मैं ऑप्शन से जाता हूं, इफ आई गो बाय आंसर ऑप्शन, लेट मी जस्ट शो यू कि मेरा फर्स्ट टर्म ये आया, सेकंड टर्म ये आया, एम प्लस वेंथ टर्म मैं ऑप्शन से जाता हूं तो मुझे क्या मिलेगा वो देखते हैं. तो गाइस इसमें आ रहा है अकॉर्डिंग टू फर्स्ट ऑप्शन आ रहा है कि वन अपॉन थ्री ये मेरा थर्ड टर्म आ रहा है. तो क्या अगर मैं इसके रेसिप्रोकल ले लेता हूं, ठीक है, तो मुझे एपी मिलना चाहिए, मुझे एपी मिलना चाहिए, नहीं मिल रहा है, दिस इज नॉट एपी सो दिस कांट बी करेक्ट. अब अगर मैं ये वाला ऑप्शन लेता हूं तो क्या आएगा थर्ड टर्म, टू अपॉन थ्री. अब अगर मैं इसका रेसिप्रोकल लेता हूं, रेसिप्रोकल करने पे मुझे एपी मिलना चाहिए, तो 1/2, 1 and 3/2, कैन आई से दिस इज डेफिनेटली एन एपी, सो यस दिस इज द करेक्ट ऑप्शन. आप ऐसे भी कर सकते हो, आप वैल्यू रख के भी कर सकते हो, ठीक है ना, आप वैल्यू रख के भी कर सकते हो, सॉरी आप फॉर्मूले से भी कर सकते हो, आप ऐसे भी कर सकते हो, ठीक है. अभी इसको हम फॉर्मूले करके देखते हैं गाइस, फॉर्मूले से देखते हैं. चलो सो गाइस मैं एक एचपी ले लेता हूं, लेट मी टेक वन एचपी, तो मुझे क्या मिलेगा, 1/a विल बी द फर्स्ट टर्म, 1/a + d विल बी द सेकेंड टर्म, 1/a + 2d विल बी द थर्ड टर्म एंड सो एंड सो फोर्थ, this will be the fourth term and so on and so forth. अब मुझे क्या कहा है, nth term is equal to n and nth term is equal to m, तो मैं m equal to 1 ले लेता हूं, n equal to 2 ले लेता हूं, ठीक है, m equal to 1, n equal to, नहीं, so वही value वाला ही better है. अगर आपको value ही लेना है, m equal to 1, n equal to 2 ही लेना है, so first term आपका 2 है, so first term 1/a is equal to 2 एंड सेकेंड टर्म आपका 1 है, 1/a + d इज इक्वल टू 1, तो आप इसको सॉल्व करो तो आपको क्या मिलेगा, आपको मिलेगा a इज इक्वल टू 1/2 मिला, और इसको सॉल्व किया तो आपको क्या मिलेगा, तो आपको मिलेगा यहां पे d इक्वल टू 0 मिलेगा, डिफरेंस 0 आएगा, राइट, पर डिफरेंस 0 अगर आ गया आपका तो आपका टर्म कैसे बनेगा, जस्ट अ मोमेंट, हाँ सेकेंड टर्म, हाँ ये वाला ये गलत है ना, तो डिफरेंस 0 तो नहीं आ सकता, दैट्स व्हाट आई वाज सेइंग. सो यू विल गेट a + d इज इक्वल टू 1, राइट, और यू कैन से d इज इक्वल टू 1 - 1/2, दैट इज d इक्वल टू 1/2. सो अभी आप चेक कर सकते हो, नाउ व्हाट विल बी द थर्ड टर्म, सो थर्ड टर्म विल बी अगेन इट विल बी 3/2. या सो अल्टीमेटली गाइस जो हमने प्रीवियस अप्रोच देखा था ना यही बेटर था कि ऑप्शन से वैल्यू चेक करो, यू विल गेट m/n. हाँ नहीं नहीं d 0 नहीं था, वो तो हमने गलत लिखा था, ठीक है दोस्तों. चलो व्हाट अबाउट दिस वन, व्हाट डू यू सजेस्ट फॉर दिस क्वेश्चन, करो कम ऑन गाइस, 0 नहीं वो गलत था, करेक्ट कर लिया हमने. A series is simultaneously in AP and HP. Guys, कल हमने ये question देखा था, right? So, which of the following is true? The set of common differences of all the possible APs के बाय only one element. कल हमने ratio वाला किया था, correct? So, guys, again option A will be correct. ऐसा कौन सा हो सकता है? 1, 1, 1, 1. So, common difference will always be 0. आप कोई भी sequence ले लो, आप 2, 2, 2, 2 भी ले लो, तो भी common difference 0 ही आएगा, correct? Sure, keep learning guys, let's try for this. Find sum of all the numbers divisible by 6 between 100 and 400. Come on, sum of all the numbers divisible by 6 between 100 and 400. Yes, क्या आएगा,
ऑप्शन ए, ऑप्शन बी, ओके, मैनी ऑफ यू आर सेइंग ऑप्शन ए, इज इट? सम ऑफ ऑल नंबर्स डिविजिबल बाय 6 इन दिस रेंज, गाइस, व्हिच इज द फर्स्ट नंबर? 106, सॉरी 102, 17 6 102, एंड द लास्ट नंबर इज 396. डू यू ऑल अग्री? अब ये कितने नंबर्स है, 102 से 396, ये कितने नंबर है? तो 17 इंटू 6 से लेके ये कितना सिक्सा होगा, 66 इंटू 6 होगा. सो 17 टू 66, गाइज हाउ मेनी नंबर्स आर दिस? 50 टर्म्स, और यू कैन से 50 नंबर्स, राइट? सो माय सम ऑफ 50 नंबर्स क्या आएगा, 50 बाय 2 इन द ब्रैकेट फर्स्ट टर्म प्लस लास्ट टर्म. एब्सोल्युटली करेक्ट. तो ये आ जाएगा 12450 एज जिग्नेश से एंड अदर्स से. चलो गाइस थोड़े से ट्रिकी क्वेश्चन ले लेते हैं. लेट एक्स वाई जेड बी थ्री पॉजिटिव प्राइम नंबर्स, पॉजिटिव प्राइम नंबर्स. द प्रोग्रेशन इन विच रूट ऑफ एक्स, रूट ऑफ वाई, रूट ऑफ जेड कैन बी थ्री टर्म्स नॉट नेसेसरली कंसेक्यूटिव इज, गाइस कौन सा ऐसा प्रोग्रेशन हो सकता है जिसमें रूट ऑफ एक्स, रूट ऑफ वाई एंड रूट ऑफ जेड तीन टर्म हो सकते हैं? रूट ऑफ एक्स, रूट ऑफ वाई, रूट ऑफ जेड, ये हो सकते हैं, कौन सा ऐसा प्रोग्रेशन हो सकता है? क्या एपी में हो सकते हैं? Can we have three terms with root in AP? None of this. Guys, क्यों AP में क्यों नहीं हो सकते? एपी में क्यों नहीं हो सकते? रूट टू, रूट फाइव एंड रूट सेवन, अगर कुछ ऐसे ले ले, एपी में तो नहीं होगे, नहीं एपी में नहीं होगे दोस्तों, अलग अलग है, राइट? नहीं नहीं, कोई तो प्रोग्रेशन में हो सकता है दोस्तों, इट कैन बी इन सम प्रोग्रेशन. सो कौन से प्रोग्रेशन में हो सकता है? लेट्स थिंक. नो, इट्स अ ट्रिकी क्वेश्चन गाइस, ऐसे आप नन ऑफ दिस नहीं कह सकते. देखो मोस्ट लाइकली जब पावर आती है ना, आप ऐसे कह रहे हो, ठीक है? हाँ नहीं नहीं, एपी नहीं हो सकता, सॉरी एपी नहीं हो सकता फॉर श्योर. एचपी भी नहीं होगा, देखो अगर एपी नहीं है तो एचपी भी नहीं हो सकता फॉर श्योर, ठीक है? क्योंकि ऐसे टर्म्स है, और कोई भी तीन टर्म हो सकते हैं, ऐसे कह रहे. जीपी हो सकता है दोस्तों, जीपी इज पॉसिबल. लेट्स थिंक, लेट्स टेक नंबर्स एज 2, 3 एंड 5. गाइस इसके लिए ट्राई करते हैं. तो हमें रूट टू, रूट थ्री एंड रूट फाइव चाहिए, है ना? वी नीड रूट टू, रूट थ्री एंड रूट फाइव. हाँ, तो प्रोग्रेशन इन विच रूट एक्स, रूट वाई एंड रूट जेड कैन बी थ्री टर्म्स. नहीं अर्जुन, एक सेकेंड, एक सेकेंड, एक सेकेंड.
नॉट कंसेक्यूटिव का है ना? ओके शायद तो नहीं हो सकते, बट गाइज मैं ऐसे सोच रहा हूं क्योंकि और तीन प्राइम नंबर है, लॉक फॉर्म लेके करो या लेट्स या आई थिंक जिग्नेश हैज गिवन अ राइट सजेशन, लेट्स ट्राई विथ अ लॉग फॉर्म. ठीक है, एक्स वाई जेड आर थ्री प्राइम नंबर्स राइट. सो नहीं, दे कांट बी द सेम, दे कांट बी द सेम ना. थ्री पॉजिटिव प्राइम नंबर्स नहीं तो फिर वो एचपी में भी हो जाएंगे, जीपी में भी हो जाएंगे. सो बाय डिफॉल्ट व्हेन आई से एक्स इज समथिंग, वाई हैज टू बी डिफरेंट. नहीं बट हमें लॉग यहां पे लेके क्या करेंगे, लॉग लेके आप करोगे क्या? इट मे बी पॉसिबल दैट लॉग ऑफ रूट एक्स, लॉग ऑफ रूट वाई, लॉग ऑफ रूट जेड, मे बी सम एपी और जीपी और एचपी, बट दैट डजंट मीन रूट एक्स रूट वाई रूट जेड आर इन एपी जीपी एचपी. लॉग हो सकता है, ठीक है ना. नो गाइज आई एम नॉट श्योर अबाउट दिस क्वेश्चन, तो अभी के लिए हम इसको छोड़ते हैं. आई विल पोस्ट द आंसर इन द कमेंट सेक्शन. आई एम नॉट श्योर अबाउट दिस. ओके सर, नंबर्स अगर प्राइम है उनका स्क्वायर रूट खुद ही समथिंग में आएगा. हाँ हाँ, आई थिंक नन ऑफ दिस, बट स्टिल आई नीड टू गिव अ सेकेंड थॉट बिकॉज इट लुक्स लाइक अ ट्रिकी क्वेश्चन. ठीक है, सो लेट्स ट्राई फॉर दिस वन फर्स्ट. इसको ट्राई करते हैं दोस्तों, लेट्स ट्राई फॉर दिस. लेट मी गिव अ थॉट फॉर दैट क्वेश्चन, बट इससे पहले इसको ट्राई करो. ये तो डूएबल है, दिस फॉर श्योर अ डूएबल क्वेश्चन. Sir, I am preparing for CAT 2021 as compared to VRC and LRDA. My quant section is weak. Could you please help me with that? How to prepare and practice question? Aman, उसके लिए एक तो general preparation आप मेरा you know लक्ष्य batch attend कर सकते हो. But if you need guidance, go for plus. ये short end code use करके plus join करो for 1 year if you want the guidance. ये तो आपको सेल्फ स्टडी से ही फिगर आउट करना पड़ेगा. ठीक है, यस. Just a second guys, please try for this question. Any answer for this? Acha guys, for the previous question, for the previous question the answer will be that only. ठीक है, just a second. Yeah, चलो guys, previous question, yeah, answer is none of this, not possible. 2, 3, 5 ही लेके check कर लो, कोई भी ऐसा sequence नहीं बन रहा है. So answer will be none of this. Okay, I just confirm this.
And what about this one? Answer will be minus 1. Did you get this? Answer will be minus 1. So how do we get minus 1? Let's quickly understand. So this, if this one is the harmonic mean of x and y, then find the value of n. Okay, guys, अब यहाँ पे देखो harmonic mean क्या होता है. So harmonic mean HM is equal to 2 into x into y upon x plus y होता है. और ये हमें ये expression दिया हुआ है, x raised to n plus 1 plus y raised to n plus 1 divide by x raised to n plus y raised to n. Okay, अब हमें इसको solve करना पड़ेगा, right? So how can we solve this? What is the best way to solve this? आपको x plus y दिया हुआ है ना यहाँ पे. हाँ, correct. So can we just plug in the values, guys? Can we plug in the values? इसमें मैं क्या करता हूँ, इतना complicated क्यों solve करेंगे? Let's do it by values. अच्छा, एक सेकेंड, हम ऐसे भी तो कर सकते थे, हम सीधा ऑप्शन से भी जा सकते हैं ना. वी कैन गो बाय ऑप्शंस, ऑप्शन से भी जा सकते हो और आप वैल्यूज भी रख सकते हो, ठीक है, जो भी आपको सही लगता है. हाँ नहीं, अज्यूम वैल्यू एन की क्यों करेंगे, मैं ऑप्शन से वैल्यू रख देता हूं ना, ठीक है. तो मैं क्या करता हूं, यहां पर लिख देता हूं दिस एक्स रेस टू एन प्लस वन plus y raised to n plus 1 divide by x raised to n plus y raised to n is equal to 2 into xy upon x plus y. Now let's go by answer option. Let's take n equal to minus 1. अगर मैं n equal to minus 1 इसमें रख देता हूं तो मुझे क्या मिलेगा, अगर मैं इसमें n equal to minus 1 रख देता हूं तो मुझे मिलेगा x raised to 0 plus y raised to 0 divide by x raised to minus 1 plus y raised to minus 1. This is nothing but 2 upon 1 by x plus 1 by y, and this is nothing but harmonic mean. क्योंकि इसको solve करोगे तो ये 2xy upon x plus y आ जाएगा, and that's why you will say it's option B. Values रखना better है. हाँ, values रखते हैं तो option के ही रखो. Of course, हम क्यों x और y के value लेके करने जाएंगे, वो थोड़ा ज्यादा complicated हो जाएगा दोस्तों. That will become complicated क्योंकि उससे हमें ये expression शायद ना मिले, ठीक है. Fine guys, so there are few more questions that you can practice. जैसे this question is a tricky question, this is a tricky question, ठीक है. So अब please इसका रखना, हमारा time आज का समय हो समाप्त हो चुका है, so इसलिए मैं ये आगे के question नहीं करवा पा रहा हूँ, ठीक है. सो कीप लर्निंग गाइस एंड सी यू नाउ एट 4 पीएम फॉर आवर लक्ष्य बैच एलआरडीआई. इस वीक में लक्ष्य बैच एलआरडीआई के मंडे टू थर्सडे हो गए एंड क्वांट के हो गए मंडे टू फ्राइडे, राइट. सो प्लीज मेक अ नोट ऑफ दैट. आज लक्ष्य बैच होगा ना 4 बजे और 6 बजे, ऑफकोर्स. सो दैट्स इट गाइस, बाय बाय.